हाय फ्रेंड, हमारे चैनल आयशा मोबाइल जोन में आपका स्वागत है। दोस्तों Redmi 5A फ़ोन है जो कि कस्टमर के हाथ से गिर चुका है। दोस्तों इसमें हम जंपर की मदद से वापस बैटरी को लगा देंगे। दोस्तों इसमें गिरने के कारण इसका बैटरी का जो कनेक्टर लगा रहता है, बैटरी में पत्ते में जो लगा रहता है दोस्तों, वो टूट चुका है। इसको हम जंपर की मदद से दोबारा से बैटरी को लगा देंगे। दोस्तों इसमें सबसे पहले यहाँ पे PPT पेस्ट लगाएंगे और PPT पेस्ट लगाने के बाद इसको यहाँ से क्लीन कर लेंगे। देख सकते हो दोस्तों कैसे क्लीन कर रहा हूँ मैं। आप अच्छे से इसको क्लीन कर लेना है दोस्तों। कोई प्रिंट आपस में शॉर्ट नहीं होना चाहिए दोस्तों। इसका बहुत बारीक सा प्रिंट रहता है। यहाँ पे जंपर लगाना थोड़ा मुश्किल काम होता है, लेकिन दोस्तों मैं इसमें आसानी से जंपर करके बैटरी को दोबारा से फ़ोन में लगा दूंगा। दोस्तों इसको अच्छे से क्लीन कर लेना है और कोई आपस में शॉर्ट नहीं होना चाहिए दोस्तों। देख सकते हो दोस्तों, अब मैंने इसको क्लीन कर लिया हूँ। और दोस्तों अब यहाँ पे टेस्टिंग कर लेंगे कौन सा जंपर कहाँ लगाना है। इसके लिए टेस्टिंग करना पड़ेगा दोस्तों। प्लस माइनस और इसका ID और थर्मल की लाइन को भी चेक करना पड़ेगा दोस्तों। देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर रीडिंग आ रहा है, इसका मतलब ये प्लस पॉइंट है। इसका प्लस पॉइंट यहाँ पर आएगा, इसका प्लस पॉइंट। और ये इसका ग्राउंड है दोस्तों। और ये इसका ID और थर्मल की लाइन है बीच वाली। देखिए दोस्तों, बताता हूँ मैं आपको। ये रहा इसका प्लस पॉइंट और ये दोनों बीच वाली थर्मल और ID की लाइन है, और इसके बाजू वाला जो है वो ग्राउंड है। दोस्तों हम इसमें जंपर करेंगे। दोस्तों सबसे पहले इसमें बैटरी को भी चेक कर लेते हैं, बैटरी का प्लस पॉइंट और माइनस कौन सा है। ये देखिए दोस्तों, इसमें रेड वाला प्लस है और ब्लैक वाला माइनस है। दोस्तों इसमें दोबारा से चेक करा देता हूँ मैं आपको। ये देख सकते हो आप, इसमें देख सकते हो दोस्तों 3.46 के आसपास इसमें वोल्टेज मिल रहा है। देखिए दोस्तों, इसमें 4 जंपर करना है, प्लस माइनस और ID और थर्मल की लाइन को, चारों को जंपर करना है दोस्तों। देख सकते हो आप कैसे जंपर किया हूँ मैं। इसी तरीके से सफाई से जंपर लगाना है दोस्तों। इसमें कोई आपस में शॉर्ट नहीं होना चाहिए। और दोस्तों ये रहा मेरा EVL लाइट और ये रहा मेरा मास, मैकेनिक कंपनी का मास है दोस्तों। इस मास की मदद से हम इसमें यहाँ पर मास करेंगे।
तो दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा मास्क लगा देता हूँ मैं इसमें। देख सकते हो आप, इसमें थोड़ा सा मास्क लगा दिया हूँ मैं। और दोस्तों इसको मास्क को थोड़ा ब्लेड की मदद से फैला लेता हूँ मैं। आराम से फैलाता हूँ ताकि कोई जंपर निकले नहीं। वैसे तो निकलेगा नहीं दोस्तों जंपर, बहुत मजबूती से इसमें जंपर लगाया हूँ मैं। और मास्क होने के बाद दोस्तों जंपर तो हिलेगा भी नहीं, कभी नहीं निकलेगा, ज़िंदगी भर जंपर नहीं निकलेगा इसमें। और दोस्तों इसको TVL लाइट से इसको 2 मिनट के लिए हार्ड कर देंगे दोस्तों। EVL लाइट लगा के इसमें 2 मिनट रखना है दोस्तों इसको। 2 मिनट के लिए रखता हूँ मैं इसको। देख सकते हो आप कितना हार्ड हो चुका है अब ये। देखिए इसको थोड़ा सा ब्लेड से दबा के देखता हूँ, लेकिन दब नहीं रहा है। देखिए हार्ड हो चुका है, पूरा ग्लू टाइप का बन चुका है, पूरा हार्ड हो गया है। अब दोस्तों इसको बैटरी को मदरबोर्ड में लगाएंगे। देख सकते हो आप मैं कैसे जंपर कर रहा हूँ। सबसे पहले मैं इसमें प्लस पॉइंट को लगा देता हूँ। ये रहा इसका प्लस पॉइंट, जो कि हमने पहले टेस्टिंग कर लिया था मल्टीमीटर से। और दोस्तों फिर इसमें ग्राउंड पे लगा दूंगा। ये यहाँ पर ग्राउंड है दोस्तों, यहाँ पे ग्राउंड को लगा देता हूँ। उसके बाद इसमें थर्मल और ID की लाइन को भी जोड़ देते हैं। देख सकते हो दोस्तों आप, इसमें चारों जंपर को लगा दिया हूँ मैं। बैटरी को मदरबोर्ड से जोड़ दिया हूँ। देख सकते हो आप, प्लस पॉइंट और ग्राउंड और थर्मल और ID की लाइन को जोड़ दिया हूँ। और देखिए फ़ोन ऑन हो चुका है दोस्तों। देख सकते हो आप, फ़ोन वापस सही हो चुका है दोस्तों। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए और बेल आइकन को ऑल में सेट करके रखिए।